ଆପଣ ମୋର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି ନା ବୁଝିପାରୁନାହାନ୍ତି? କୌଣସି ଚର୍ଚ୍ଚା ଆଲୋଚନା ଦିଲ୍ଲୀରେ ସେ ବିଷୟରେ ହେଇନାହିଁ। ଓଡ଼ିଶାରେ କିଛି ଓଡ଼ିଶା ବାବଦରେ କୌଣସି ଚର୍ଚ୍ଚା ଦିଲ୍ଲୀରେ ହେଇନାହିଁ। ଆମେ ଯାହା ମୁଁ କହିଥିଲି ତା ରିପିଟ୍ କରୁଛି ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ବିଜେପିର ସରକାର ହେବା ପାଇଁ ଆଉ କେନ୍ଦ୍ରରେ ବିଜେପିର ସରକାର ହେବା ପାଇଁ ଆଲୋଚନା ଚର୍ଚ୍ଚା ଆମ ନେତାମାନଙ୍କ ସହିତ ଆମର ହେଇଥିଲା। ତୁମେ କେତେ ମୁଁ ତ 2 ଘଣ୍ଟାରେ ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ ଦିଲ୍ଲୀରେ ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ ତୁମେ ତ କେତେ ମନଗଡ଼ା କାହାଣୀ ତାଦେହରେ ଟିଭି ଇଏ ସବୁଥିରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆମେ ଦୁଷ୍ମନ୍ତ ଆପଣ ମଧ୍ୟ ଶୁଣିପାରୁଥିଲେ। ରାଜ୍ୟ ବିଜେପି ସଭାପତି ମନମୋହନ ସାମଲ ଦିଲ୍ଲୀରୁ ଫେରିବା ପରେ ବାରମ୍ବାର ସେହି କଥାକୁ ଦୋହରାଉଛନ୍ତି। ସାମ୍ବାଦିକମାନଙ୍କର ବାରମ୍ବାର ପ୍ରଶ୍ନ ଯେ ମେଣ୍ଟ ନେଇ କ'ଣ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେଲା, କ'ଣ ଆଲୋଚନା ହେଲା, ମନମୋହନ ସାମଲ କିନ୍ତୁ ବାରମ୍ବାର ସେହି କଥାକୁ ଦୋହରାଉଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା କହୁଥିଲି ଏବେ ବି ସେୟା କହୁଛି, ମେଣ୍ଟ ନେଇ କୌଣସି ଆଲୋଚନା ହୋଇନାହିଁ। ଦୁଷ୍ମନ୍ତ, ନୂଆ ଏକ ସ୍ପେକୁଲେସନ୍ ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି, ନୂଆ ଗୋଟିଏ ସମୀକରଣ ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି କରୁଛି ଏହା ମନମୋହନ ସାମଲଙ୍କର ବୟାନ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ଯେଭଳି ଭାବରେ ସିଏ ତାଙ୍କର ଦୁଇ ଧାଡ଼ିଆ ଉତ୍ତର, ମେଣ୍ଟ ନେଇ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଆଲୋଚନା ହେଇନାହିଁ, ମେଣ୍ଟ ନେଇ କୌଣସି ପ୍ରକାର କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ନେତୃଙ୍କ ସହ ଚର୍ଚ୍ଚା ମଧ୍ୟ ହେଇନାହିଁ, ଏହି କଥାକୁ ବାରମ୍ବାର ଦୋହରାଇଛନ୍ତି। ଏବଂ ତା ସହିତ ଯେଭଳି ଭାବରେ ଗୋଟିଏ କଥା ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଯେ ମେଣ୍ଟ ନେଇ ବା ମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରାଜ୍ୟ ସଭାପତି କଥା କୁହନ୍ତୁ, କୋର୍ ଟିମ୍ ଦିଲ୍ଲୀ ଗସ୍ତ କରିନଥିଲେ, ନିର୍ବାଚନ 24 ନିର୍ବାଚନରେ କିଭଳି ଲଢ଼େଇ କରିବ ସେଥିପାଇଁ ଦିଲ୍ଲୀ ଗସ୍ତ କରିଥିଲେ, ଏ କଥାକୁ ବାରମ୍ବାର କହିଛନ୍ତି। ଏବଂ ଗଣମାଧ୍ୟମର ପ୍ରତିନିଧି ଆମେମାନେ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଥିଲୁ, ଏଇଥିପାଇଁ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଥିଲୁ ଯେ ଲଗାତାର ଭାବରେ ଗତ 7 ଦିନ ଧରି ଓଡ଼ିଶା ରାଜନୀତିର ସେଣ୍ଟର ପଏଣ୍ଟରେ ଯାହା ଥିଲା, କାରଣ ୟାକୁ ନେଇ ଅନେକ ପ୍ରକାର ସ୍ପେକୁଲେସନ୍ ଆସୁଥିଲା, ଅନେକ ପ୍ରକାର ଖବର ଆସୁଥିଲା। ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଦିଲ୍ଲୀରେ ପହଞ୍ଚିବା ପରେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ଯେଉଁ ରାଜ୍ୟ ନେତୃବୃନ୍ଦ ଏବଂ କୋର୍ ଟିମ୍ ସିଧାସଳଖ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ନେତୃତ୍ୱଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ତା ପରଦିନ, ଏବଂ ବିଜୟପାଲ ସିଂ ତୋମାରଙ୍କ ଯିଏ ରାଜ୍ୟ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରଭାରୀ ତାଙ୍କ ଘରେ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା ହୋଇଥିଲା। ଦିଲ୍ଲୀ ଦରବାରରୁ ଗୋଟିଏ ଖବର ଆସୁଥିଲା ଯେ ଲୋକସଭା କ୍ଷେତ୍ରକୁ ନେଇ ଅର୍ଥାତ୍ ଲୋକସଭା ସିଟ୍କୁ ନେଇ ଏକ ପ୍ରକାର ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ସହିତ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର କେନ୍ଦୀୟ ନେତୃତ୍ୱଙ୍କ ସହମତି ହୋଇଛି ଏବଂ 14-7 ରେସିଓରେ ଏକ ପ୍ରକାର ସହମତି ହୋଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ବିଧାନସଭା କ୍ଷେତ୍ରକୁ ନେଇ ଅଙ୍କ ଛିଣ୍ଡୁ ନଥିଲା ଏବଂ ତାକୁ ନେଇ ଏକ ପ୍ରକାର ସସ୍ପେନ୍ସ ଲାଗି ରହିଥିଲା। ଏବଂ ଦିଲ୍ଲୀ ଅଟକିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି, ଆମ ସହିତ ବରିଷ୍ଠ ସାମ୍ବାଦିକ ଶୀତଳ ତରଙ୍ଗ ବେହୁରିଆ ମଧ୍ୟ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ। ଶୀତ ବେହୁରିଆ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ମନମୋହନ ସାମଲ ରାଜ୍ୟ ବିଜେପି ସଭାପତି ଦିଲ୍ଲୀରୁ ଫେରିବା ପରେ ଯେଉଁ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଦେଇଛନ୍ତି, ମେଣ୍ଟ ଚର୍ଚ୍ଚା ରାଜ୍ୟରେ ଖୁବ୍ ଜୋରରେ ଚାଲିଥିଲା, ମେଣ୍ଟ ହେବ କି ନାହିଁ ତାକୁ ନେଇ ଏକ ପ୍ରକାର ସସ୍ପେନ୍ସ ଲାଗି ରହିଥିଲା, ପାଖାପାଖି ସିଟ୍ ସେୟାରିଂ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କଥା ଚାଲି ଯାଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ମନମୋହନ ସାମଲଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ମେଣ୍ଟ ହେବ ନା ନାହିଁ, ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ଲାଗୁଛି? ମୋର ତ ଗୋଟେ ଧାରଣା ଯେ ଯେମିତି କନଫିଡେନ୍ସ ରେ କହୁଛନ୍ତି ମନମୋହନ ସାମଲ, ବୋଧ ହୁଏ ଯୋଉ ମେଣ୍ଟ ହବାର ଥିଲା ଆଉ ହବନି, ଏକାକି ଲଢିବେ, ବୋଧ ହୁଏ, ମୁଁ ରଙ୍ଗ ହେଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ସିଏ ଯୋଉ କନଫିଡେନ୍ସ ରେ କହୁଛନ୍ତି ସେଟା ମତେ ଲାଗୁଛି ଯେ ବୋଧ ହୁଏ ଯୋଉ ନେଗୋସିଏସନ ଚାଲିଥିଲା ସେଟା ଫେଲ ହେଲା ଆଉ ଏକାକି ଲଢିବେ, ଭଲ କଥା। କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ କଥା ହଉଛି ଯେ ଯାହା ମନମୋହନ ସାମଲ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଏଗୁଡା ସବୁ ମନଗଡ଼ା କାହାଣୀ, ସିଏ ଆଉ ଗୋଟେ କାହାଣୀ କହୁଛନ୍ତି, ସିଏ ପୁରା ଅଲଗା କାହାଣୀ କହୁଛନ୍ତି। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଗୋଟେ ଉଦ୍ୟମ ଚାଲିଥିଲା ମେଣ୍ଟ ପାଇଁ, ସେଇଟା ବହୁତ ହୁଏ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛି, ଆଉ ଯେମିତି କାଲି ବି ଯେତେ ଶୀଘ୍ର ଚାଲି ଆସିଲେ ଏ ଯୋଉ ବିଜେଡିର 2 ଜଣ ସିନିୟର ଲିଡର୍ସ ଯାଇଥିଲେ, ପାଣ୍ଡିଆନ ଆଉ ପ୍ରଣବ ପ୍ରକାଶ ଦାସ ଦିଲ୍ଲୀ ଯାଇଥିଲେ, ଆଉ ସେମାନେ ଯେତେ ଶୀଘ୍ର ଚାଲି ଆସିଲେ ସେଥିରୁ ବି ଜଣା ପଡୁଥିଲା ବୋଧ ହୁଏ ହେଲାନି ମେଣ୍ଟ ହେଲାନି। ପ୍ଲସ ଆପଣ ଯୋଉ ହରିଚନ୍ଦନ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ଆଜି ସକାଳେ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ବିଜେପି ଲିଡର ହରିଚନ୍ଦନ, ସିଏ ଯାହା ଯେମିତି ବୟାନ ଦଉଥିଲେ କନଫିଡେଣ୍ଟଲି, ତ ସେଥିରୁ ବି ଜଣା ପଡୁଥିଲା ଯେ ବୋଧ ହୁଏ ମେଣ୍ଟ ହବାର ନାହିଁ, ମାନେ ଯୋଉ ନେଗୋସିଏସନ ଚାଲିଥିଲା ସେଟା ଫେଲ ହେଲା। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ କହୁଛି, ମୁଁ ବି ଭୁଲ ହେଇପାରେ, ହୁଏତ କଣ ଲାଷ୍ଟ ମିନିଟରେ ଆପଣ ପଲିଟିକ୍ସ ରେ କଣ ହୁଏ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଗୋଟେ ନୂଆ ସମୀକରଣ ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଭଳି ଲାଗୁଛି, କାରଣ ଯେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚା ଆଲୋଚନା ଚାଲିଥିଲା ମେଣ୍ଟ ହେବା ନେଇ, ପାଖାପାଖି ସିଟ୍ ସେୟାରିଂ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କଥା ଚାଲି ଯାଇଥିଲା, କେତେ ସିଟ୍ରେ ଭାଗବଣ୍ଟା ହେବ, କେତେ ସିଟ୍ରେ କିଏ ଲଢ଼ିବ, ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏକ ପ୍ରକାର ସ୍ପେକୁଲେସନ୍ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଏଠି ମନମୋହନ ସାମଲ ଫେରିବା ପରେ ନିଜର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଯେତେବେଳେ ଦେଉଛନ୍ତି, ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା କହୁଥିଲି ଏବେ ପୁଣି ସେଇଆ କହୁଛି ଯେ ମେଣ୍ଟ ହେବ ନାହିଁ, ଲୋକସଭା ଏବଂ ବିଧାନସଭାରେ ବିଜେପି ଏକୁଟିଆ ଲଢ଼ିବ। ତା ସେ କଥା ଶୁଣିବା ପରେ ପ୍ରକୃତରେ ମେଣ୍ଟ ଚର୍ଚ୍ଚା ତାହା ଠିକ୍ରେ ହେଉଥିଲା ନା ମନଗଢ଼ା କଥା ହେଉଥିଲା ଯାହା କହୁଛନ୍ତି ମନମୋହନ ସାମଲ?
मनमोहन सामल गोटे कहानी कहते सी जमी मनगढ़ा कहानी मुझे मनमोहन सामल बाबू सी भी आउ गोटे कहानी कहते सी समस्ते जानी दिल्ली सर्कल मोर जर्नलीस्ट फ्रेंड मान को पचारे भी समस्ते कहते नेगोसिएशन चली नेगोसिएशन चली दुई दल शीर्ष नेतृत्व माने एपटे बीजेडी रो नवीन पटनायक सेपटे बीजेपी रो नरेंद्र मोदी एंड अमित शाह वगैरह से माने दे वर इंटरेस्टेड किंतु बोध हुए माने कंटा को कन्विंस करथिबे जे नाही आमे एका जितिले भलो प्रदर्शन करिबु प्लस जो अपनकर चलती सीट शेयरिंग रे जो प्रॉब्लम हैला सेठी पाई बोध हुए भांगी गला आओ एकाकी लड़िए भल है एकाकी लड़िए क्योंकि यहाँ क्लीयर होगा कथ आज सी तो आज क्लीयर करता हूँ मनमोहन सामल बयान को आपत दूर बिलिव करेंगे तेणु एटा हूँ बेटर हूं जदि सेंट्रल लीडरशिप बीजेपी रो सेंट्रल लीडरशिप ए नहीं गोटे अनाउंस कर दिंते आपटे बीजेडी जो सीनियर लीडर्स अच्छा से माने भी गोटे अनाउंस कर दिखते ना आम कि हमनी आम एकाकी लड़ू बस यार खत्म हो जाता खत्म हो गले भी भल कहीं दिटा पार्टी अलग अलग लड़े यार दम थी सी जित तेणु यू कितु जहा मन कहते सब मनगढ़ा कहानी सी आमको गोटे कहानी शुणु आम से विश्वास कर नुहे निश्चित भाव में कहीपर सहित बेहतर आउ एक सस्पेंस पुणी क्रिएट करदे मनमोहन सामल दिल्ली फेरवा आग को अमित शाह गस्त रही राज्य को तेणु से पर्यंत पाखापाखि अपेक्षा करने को पड़ो ना ता पूर्व किसी चित्र स्पष्ट हे मेट संपर्क से संपर्क में समस्त अपेक्षा रही स्पेकुलेसन कौन कहूँ परवर्त समय मेट चर्चा केड़े जाऊँगी कारण मनमोहन सामल प्रतिक्रिया एक नुआ समीकरण पुणी सृष्टि करवा आरंभ कला बहुत बहुत धन्यवाद देवाक चाहिए सहित शीतल तरंग बेहू आम सहित रही वरिष्ठ सांबादिक आम सहित अधिक आलोचना करुते अजेश सहित सीधासलख न्यूज रूम जोड़ी होती अजेश मनमोहन सामल दिल्ली फेरवापर जो प्रतिक्रिया रखुं मेट चर्चा व मेट समीकरण को नहीं एक नुआ समीकरण पुणी आरंभ हो आग को अमित शाह गस्त रही ना जाशुणी किटा सस्पेन्स रखापी चेषा करेखुंत मनमोहन सामल प्रतिक्रिया को आप अजेश निश्चित भाव देखो जो मेट चर्चा भितर जितने सारा राज्यर नजर अटकी वर्तमान कौन हम जो मेट को नहीं जो सस्पेन्स लगी रही तार भी जितने दिल्ली गस्त सारी फेरी बीजेपी राज्य सभापति मनमोहन सामल तर बयान एवं गोटे देखिए हट चमट सृष्टि करुच्ची जे कि जो मेट चर्चा भितर से सीधा सड़क मना करदे से मेट नहीं कौन आलोचना होना बीजेपी एकाकी लड़ब 147 विधानसभा और सब लोकसभा सीट रे एकाकी लड़ब यही देखिए ये जो मनमोहन सामल बयान एवं निश्चित भाव गोटे राज्य राजनीति में गोटे चर्चार प्रसंग पलटि वास्तविक ये जो गस्त समय से किसी आलोचना होना ना से कौन मेट नहीं कौन अंक छिड़ा ना यही कथा बर्तमान गोटे सामना को आसूची जितने देखिए दुई दिन धरी जितने पूर्व गस्त करते से समय प्रथम दिन में जितने कहगला जेपी नड्डा सहित आलोचना है जो कि बैठक में अमित शाह अन्य वरिष्ठ नेता थे सेठी राज्य सभापति सहित जो टीम जो लीडर मैंने सहित आलोचना होता से देखिए से ही बैठक पर जे सांसद जोएल ओराम स्पष्ट भाव कहले जे ए संक्रांत जो मेट संक्रांत जो चर्चा होती से संक्रांत में निष्पत्ति ने केन्द्र नेतृत्व किंतु केवल से गोटे बयान नु या देखिए बीजेपी अनेक नेता देखिए मापी चुपी बयान रखिंट मेट नहीं कौन निष्पत्ति हम से संक्रांत में केन्द्र सरकार निष्पत्ति ने केन्द्र नेतृत्व निष्पत्ति ने से कितु यार भितर जितने मनमोहन सामल सीधा सड़क मना करुंटे मेट नहीं कौन से आलोचना होना ये सस्पेन्स बढ़ुच्च कारण आम देख गत देखिए बीजेडी रो दुई जन लीडर मध्य दिल्ली जाउथिया कथा मध्य कुआगला सेटी मध्य सूचना मिले जे दुई जन नेता मध्य सेटी केंद्र नेतृत्व सहित आलोचना मध्य करछंती एकता मध्य गणमाध्यम को आसला तेबे ए सब भितर जेतले मनमोहन सामल मना करछंती वास्तविक ए जो अंक कसा चलीला जो सीट भागबंटा को नहीं ता किछ सेटी द्वंद रहिला कि जो भागबंटा जेतिकी बीजेपी मागुतला केबा बीजेडी जेतिकी डिमांड करूतला से अंक छिड़िलानी कि एठी एही कथा वर्तमान सामना को आसुची वास्तविक आलोचना होई नाही ना कोठी किछ अंक गड़बड़ रहिला बा अंक छिड़िला ना से मनमोहन सामल एक कथा कहते कि आहरी गोटे दिग्कूरा पाए जब देखिए मनमोहन सामल मना करे तो केन्द्र निष्पत्ति से सीधा सड़क एक कथा कहना कि केन्द्र
निष्पत्ति बा केन्द्र नेतृत्व निष्पत्ति नेबो ही कौन से सीधासल कहते मेट हेनी दल एकाकी लड़ब हुए तो परवर्त मुहूर्त में आपको नहीं बर्तमान बीजेडी पक्षर कौन से सूचना मिली ना बीजेडी मेट संक्रांत पूर्व कही नी भी उभय दल नेता देखिए मापिचुपी बयान रखी मेट आड़ संकेत देते मेट नहीं किसी गोटे उभय दल आलोचना चली किंतु मेट को कहीं खंडन करते सीधा सड़क जो देखिए लगातार सात दिन भितर जो आप चित्र देखिए सांप्रतिक राजनीतिक स्थिति और किसी राजनीतिक चित्र को आप देखिए सबकि स्पष्ट होता है दुई दल निकटतर होती एनडीए फोल्ड को जीवाक हुए तो जापे बीजेडी एक कहला कि तार भितर प्रधानमंत्री गस्त समय देखिए मुख्यमंत्री किंतु प्रधानमंत्री गस्त ठारू मेंटो चर्चा आहुरी टिके बढ़ी थिला किंतु मनमोहन सामलकर दिल्ली गस्तरू फेरिबा परे मो जहां प्रतिक्रिया रहिला गोटे नुआ समीकरण एटी सृष्टि करुछि प्रकृत रे मेंटो चर्चा एटी होई थिला ना नाही मेंटो संपर्क रे दिल्ली रे प्रकृत रे आलोचना जदि होई थिला काहीकि मेंटो संपर्क रे वर्तमान मनमोहन सामल मना करुछंती पूर्वर जदि आम देखा लगातार भाव में विभिन्न समय रे संकेत मिलूला मेट नहीं दुष्मंत गोटे कथा आम देखा मेट ने पूर्व बहु चर्चा होता मनमोहन सामल आसी से एक प्रकार पूर्णच्छेद पकड़ देवा चेष्टा करुंच मनगढ़ा कहानी कहुच प्रकृत आप कौन लगुच सीट भागवंटा छिंडला ना ना प्रकृत में मेट संपर्क में किसी आलोचना होनी दिल्ली में दुष्मंत देखु जहाँ सूत्र कहूँ भारतीय जनता पार्टी केन्द्रीय नेतृत्व सहित मनमोहन सामल आलोचना करणमाम आगे कहीं प्रकाश करूना कहीं स्पष्ट भाव में मना करिन्न कथा हुए तो कौटी ना कौटी अंक छिंडी न थपे जो कि राज्य बीजेपी राज्य बीजेपी जो नेतृत्व कोर टीम जाता मनमोहन सामल एम गोटे दाबी रखुवे केन्द्रीय भाजपा निकट में केन्द्रीय भाजपा जो सीट शेयरिंग को नहीं एक प्रकार एकमत हो सहमत हो नए गोटे बड़ कथा हो भाव में आज कहते कहीं सस्पेन्स क्रिएट हो देखते लगातार भाव में गत तीन चार दिन गणमाध्यम प्रतिनिधि आगे भारतीय जनता पार्टी नेतृवृंद मैंने जो प्रतिक्रिया रखुंट दिल्ली में जिते बैठक चलता सेत जुएल ओराम सांसद जड़े परिपक्व राजनेता दीर्घ वर्ष से सांसद भाव में निर्वाचित हो आसुंट वाजपेयी गवर्नमेंट रु आरंभ कर वर्तमान मोदी सरकार पर्यंत से केन्द्रमंत्री थे सी जिते मेटर जो बैठक बसला भारतीय जनता पार्टी केन्द्रीय नेतृत्व सहित सी गणमाध्यम आगे आसी एक प्रतिक्रिया रखी स्पष्ट भाव में गोटे कथा कही मेट नहीं चर्चा हो मेट नहीं आलोचना केन्द्रीय नेतृत्व सहित एवं कौन निष्पत्ति ने केन्द्रीय निष्पत्ति ने केन्द्र नेतृत्व जहाँ दलपाई भल ता केन्द्रीय भारतीय जनता पार्टी निष्पत्ति ने केन्द्रीय नेतृत्व अनेपटे जी आम राज्य नेतृवृंद कथा कह प्रदीप्त नायक सामान कथा कही मेट नहीं एक प्रकार आलोचना चली जदि केन्द्रीय नेतृत्व मेट को ग्रीन सिग्नल दिखती निश्चित भाव राज्य बीजेपी केन्द्रीय बीजेपी निष्पत्ति अनुसार जीव आपन जदि जानते विधायक कथा कहे तो प्रकाश सोरेन कही लेखाश्री सामंत सिंहार सामान कथा स्पष्ट भाव में कही ये गोटे डेभलपमेंटाल प्रोसेस रही गोटे प्रोसेस भितर कौटी ना कौटी केन्द्रीय नेतृत्व जहाँ निष्पत्ति ने आधार में भारतीय जनता पार्टी राज्य नेतृवृंद समर्थन करेंगे लगातार भाव में ये प्रस्पेक्टिव थिला गत काली एक सस्पेन्स क्रिएट होता जहाँ चर्चा दिल्ली दरबार आसला जे भारतीय जनता पार्टी केन्द्रीय नेतृत्व एवं राज्य नेतृत्व वृंद जो आलोचना होता एवं ता सहित विजु जनता दल जो एठी जो नेतृवृंद मैंने दिल्ली गस्त करते सीट शेयरिंग को नहीं कौटी ना कौटी गोटे कन्फ्यूजन रही गोटे द्वंद्व रही कारण भारतीय जनता पार्टी अधिक रु अधिक सीट मागुची जहाँ चर्चा होता भारतीय जनता पार्टी 2019 राज्य विधानसभा क्षेत्र जदि कथा कह 23 विधायक थे पांच रु 10,000 जो भोट व्यवधान मध्य पाखापाखि 30 रु अधिक विधायक पराजित होते तेणु से ही आधार में राज्य नेतृवृंद कौटी ना कौटी 50 रु 55 सीट विजु जनता दल बा केन्द्रीय नेतृत्व को कहते जदि विजु जनता दल से विधानसभा सीट ताकू छाड़ तो निश्चित भाव में मेट कर एक जहाँ दलय सूत्र खबर आसाला से ही आधार में आम कौ परवर्ती समय जिते भारतीय जनता पार्टी केन्द्रीय नेतृवृंद सहित आलोचना है दिल्ली गस्तर गले विजु जनता दल दुई वरिष्ठ नेता एवं सेमाने मध्य आलोचना कले आपण जानते नवीन निवास बैठक में मध्य एक प्रकार देवी प्रसाद मिश्र जन परिपक्व राजनेता दीर्घ वर्ष रु थबीर सामल पुनर्वार फुलाने जोड़ी होती थबीर वर्तमान एक नुआ समीकरण सृष्टि लगुच प्रकृत में मेट चर्चा ए चर्चा आग को आउ के मोड़ नहीं पारे